दोस्तों अगर आपके मोबाइल फ़ोन में साउंड बहुत ही कम निकल रहा है, बहुत ही कम सुनाई दे रहा है, तो कैसे उसे ठीक कर सकते हो। ठीक है, अगर किसी का कॉल आता है तो आपको पता ही नहीं चलता है कि किसका कॉल आ रहा है, किसका कॉल नहीं आ रहा है, बिल्कुल आवाज़ नहीं करता है आपका मोबाइल फ़ोन, तो उसे ठीक कैसे करना है आज की इस वीडियो में सीख जाते हो। कभी कभी ऐसा भी होता है कि हम मोबाइल फ़ोन में यहाँ पर कोई भी वीडियो देखते हैं या फिर सॉन्ग सुनते हैं, तो यहाँ पर देखने को मिलता है कि हमारा तो वो यहाँ पर स्पीकर ही बिल्कुल ही कम आवाज़ कर रहा है। ठीक है, तो उसे कैसे आप ठीक कर सकते हो आज की इस वीडियो में सीख जाओगे। सबसे पहले आपको यहाँ पर सेटिंग में आ जाना है। ठीक है, सेटिंग में अपने मोबाइल फ़ोन के जैसे ही आओगे तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर सेटिंग में कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ठीक है, यहाँ पर नीचे स्लाइड करना है और आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करना है। जस्ट यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हो वॉल्यूम कम यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यहाँ पर मीडिया का, रिंगिंग का और अलार्म का भी कम देखने को मिल रहा है। यहाँ से अगर आप नहीं क्लिक करना चाहते हो तो यहाँ पर देख सकते हो, मैं जैसे ही इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर वॉल्यूम का देखने को मिल जाता है। ऊपर थर्ड नंबर पर मैं क्लिक करूंगा, जस्ट यहाँ पर देख सकते हो एक बार थ्री डॉट पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हो ये कम है, तो इसे मैं फुल कर देता हूँ, इसे भी फुल कर दूंगा और यहाँ भी फुल कर दूंगा। ठीक है, आपको इसे भी चेक कर लेना है। अगर आपका यहाँ पर मोबाइल फ़ोन साइलेंट मोड पर है तो कोई भी कॉल करेगा तो आपको सुनाई नहीं देगा। तो यहाँ पर म्यूट पर अगर ऐसे कुछ ऑन है और यहाँ पर बेल आइकन पर ऐसे कुछ टिक आया हुआ है तो यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर म्यूट से हटाओगे तो ये रिमूव हो जाएगा। ठीक है, तो कभी कभी ऐसा भी होता है कि रात में या फिर दिन में डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन ऑटोमेटिक ऑन हो जाता है गलती से, तो कोई भी कॉल करता है तो यहाँ पर आपका मोबाइल फोन रिंग नहीं करेगा। तो यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है डू नॉट डिस्टर्ब का ऑप्शन। ठीक है, ये डीएनडी देखने को मिल जाता है, तो डीएनडी पर जस्ट यहाँ पर क्लिक करोगे तो ये बंद हो जाएगा। ठीक है, अगर कोई कॉल करेगा तो आपके मोबाइल फोन में यहाँ पे शो होगा, कोई भी मैसेज आएगा वो भी शो होगा। ठीक है, तो इसे अगर आपने ऑन कर रखा है तो कोई भी कॉल करेगा तो कोई भी कॉल यहाँ पर बजने वाला नहीं है, तो इसे ऑफ कर लेना है। जस्ट यहाँ पर ऑफ करने के बाद आपको सेटिंग पर आ जाना है। सेटिंग में आने के बाद साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद जस्ट यहाँ पर देख सकते हो वॉल्यूम बटन दबाकर यहाँ पर हमने फुल कर लिया था तो यहाँ पर फुल शो हो रहा है। ठीक है, तो अगर आपका यहाँ पर साइलेंट मोड ऑन है तो यहाँ से ऑफ कर लेना है। ऊपर देख सकते हो जैसे ही मैं ऑन करूंगा तो यहाँ पर एक ऑन होने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो इसे ऑफ रखना है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हो, तो यहाँ पर देख सकते हो म्यूट और यहाँ पर देख सकते हो डीएनडी, इन दोनों को ऑफ रखना है। ठीक है, क्योंकि अगर इन दोनों को ऑन रखते हो तो साइलेंट जब रहेगा तो आपका मोबाइल फोन रिंग करेगा तो पता नहीं चलेगा, बस वाइब्रेट होगा। ठीक है, अगर आप डीएनडी पर क्लिक कर देते हो डू नॉट डिस्टर्ब पर, तो अगर मोबाइल आप यूज कर रहे हो फिर भी नहीं पता चलेगा किसका कॉल आ रहा है, किसका कॉल नहीं आ रहा है। ठीक है, तो इन दोनों को ऑफ रखना है। यहाँ पर नीचे स्लाइड करोगे तो यहाँ पर देख सकते हो वाइब्रेशन फॉर कॉल, यहाँ पर क्लिक कर लेना है। ठीक है, इसे ऑन रखना है। ठीक है, और यहाँ पर वाइब्रेट टैप ऑन, इसे आपको क्लिक नहीं करना है। ठीक है, इन दोनों को ऑन रखना है। ठीक है, ये सेटिंग करने के बाद आपके मोबाइल फोन पर कोई भी कॉल करेगा तो अच्छी तरीके से साउंड सुनाई देगा। ठीक है, गाना भी सुनोगे तो अच्छी तरीके से सुनाई देगा। ठीक है, कोई भी यहाँ पर दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। अगर फिर भी दिक्कत देखने को मिल रही है तो यहाँ पर आपको ईयरफोन यहाँ पर लगाकर चेक कर लेना है कि ईयरफोन के द्वारा आपको साउंड सुनाई दे रहा है या नहीं सुनाई दे रहा है। अगर सुनाई दे रहा है तो अच्छी बात है, और यहाँ पर आपके मोबाइल में दिक्कत हो सकता है तो आप जाकर मोबाइल की दुकान पर दिखा सकते हो। ठीक है, अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।